हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मैं मुश्ताक अहमद और आपको अपने चैनल टेक्निकल प्रिंस में खुश आमदीद करता हूँ। दोस्तों, आज की वीडियो का टॉपिक है कि हम अपने नाम की रिंग ट्यून कैसे क्रिएट कर सकते हैं। हाँ दोस्तों, आपने ठीक सुना। अब हम अपने नाम की रिंग ट्यून क्रिएट करके अपनी रिंग ट्यून सेट कर सकते हैं। दोस्तों, ये हमारा टेक्निकल प्रिंस का चैनल है, आप इसे लाजमी सब्सक्राइब करें। यहाँ से सब्सक्राइब करें। इसमें हम इंटरनेट टिप्स, मोबाइल टिप्स, गेम, सॉफ्टवेयर से रिलेटेड डेली वीडियो अपलोड करते रहते हैं, जो कि उर्दू हिंदी में होते हैं और बिल्कुल फ्री होते हैं, ताकि आपको आसानी से मिलती रहें। आप इसको प्लीज़ लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा। उसके बाद ये हमारा फेसबुक पेज है, आप इसे भी लाजमी लाइक करें, हमें मैसेज करें अपने क्वेश्चन लिख कर। हम आपको इंशाल्लाह उनके आंसर भी रिप्लाई ज़रूर करेंगे। तो दोस्तों, चलते हैं अपने काम की तरफ। कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लें। गूगल ओपन करने के बाद आपने मैं आपको 3-4 वर्ड बताने वाला हूँ, ये आपने लिखना है। FDMR आपने लिख कर स्पेस देकर आगे अपना नाम लिख देना। मैं अपना नाम लिख रहा हूँ और आपने सर्च कर देना है। ये आप देख सकते हैं कि आपने सामने ये मैंने इस लिंक पर क्लिक किया। जब आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे, आप आगे ये आपको वेबसाइट पर ले चलेंगे। ये आप अगर बीच में गौर करेंगे तो ये मुश्ताक और आगे वो डाउनलोड का सिस्टम लिखा हुआ है। इसको मैं डाउनलोड करता हूँ और डाउनलोड करने के बाद मैं आपको ये प्ले करके भी सुनाऊँ भी कि ये कैसे प्ले होती है। दोस्तों, ये है ये रिंग ट्यून। मुश्ताक, ध्यान दीजिए, ये आप देख कोई सकते हैं। याद कर रहा है। मुश्ताक, इस तरह की आप रिंग ट्यून बना सकते हैं। आगे मैं किसी और लिंक पर भी क्लिक करता हूँ। ये बहुत सारे नीचे लिंक हैं, आपको जिस मर्ज़ी, जिस साउंड से, जिस टाइप से रिलेटेड आपको करनी है, वो यहाँ से आप डाउनलोड करके आप अपनी रिंग ट्यून सेट्स कर सकते हैं। ये देख सकते हैं आपके डाउनलोड हो रही है अभी। मैं आपको ये भी प्ले करके सुनाऊंगा, ये आप सुन सकते हैं। मुश्ताक, प्लीज पिक अप द फोन। इस तरह की आप बहुत सी रिंग ट्यून बनाकर अपनी रिंग ट्यून सेट्स कर सकते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आएगी तो ये लाजमी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो लाइक करें। अगर पसंद नहीं आए तो डिसलाइक करें। उसके बाद ये हमारा फेसबुक पेज है, इसे भी लाजमी लाइक करें और हमें अपने क्वेश्चन लिख कर दें। हम आपको उसका आंसर देंगे, हम आपकी मदद करेंगे। दोस्तों, उम्मीद है आपकी वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो लाइक करना ना भूलिएगा और दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा, ताकि किसी को इस नॉलेज के बारे में पता चल सके। तो दोस्तों, देखने का शुक्रिया। थैंक्स फॉर वाचिंग। दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट ट्यूटोरियल पर। अल्लाह हाफिज़।